मैं डॉक्टर शिखा रोग निवारक होम्योपैथ क्लिनिक चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपको सालों से कफ की समस्या है, सालों से खांसी की समस्या है, सुबह सुबह उठते हैं गले में कफ रहता है, खखारते हैं, निकालते हैं, फिर कफ बन जाता है, आपको क्रोनिक कफ की समस्या है, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो आप एक होम्योपैथ मेडिसिन बायो कॉम्बिनेशन काली मिर्च 6x लीजिए। यह आपको 6 गोली सुबह चूसिए, 6 गोली दोपहर में चूसिए और 6 गोली रात में चूसिए। यह दवा धीरे धीरे असर करेगी। यह मेडिसिन आप कम से कम 1 मंथ यूज़ करिए। अगर आपको आराम लगता है तो आप इसको कंटिन्यू यूज़ करिए जब तक आपको आराम ना मिल जाए। दोस्तों, यह खांसी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। दोस्तों, आपकी खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों, यह मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। हाँ, अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।